अगर आप भी अपनी फोटो को कुछ इस तरह से एडिट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखें। इसका नाम है नैनो बनाना एडिट और इसे जनरेट करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपको गूगल जेमिनी ऐप को ओपन करना है और यहाँ पे जाके अपनी एक फोटो को अटैच कर देना है और साथ में ये टेक्स्ट पेस्ट कर देना है। अगर आपको एक टेक्स्ट चाहिए तो आप वीडियो पे कमेंट करें, एडिट टेक्स्ट आप तक पहुँच जाएगा। फिर योर नेम की जगह आपको अपना नाम लिख के सेंड बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही 10 सेकंड के अंदर आपकी इमेज जनरेट हो जाएगी। देख सकते हैं मेरी इमेज जनरेट हो चुकी है। फिर इमेज पे टैप करके आप इसको डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं।